तो फैमिली ये रमेश नाम पर शायरी बा। तो अपना नाम पर शायरी बनाना चाहते हो तो प्लीज नीचे कमेंट पर अपना नाम लिखो और बताइए कि यह वीडियो कैसा लगा। तोहरा तो है रमेशवा से मोहब्बत हैला ही ना रहे तो झूठो में उलझावत रहो। अरे कि तोहरा के तो है रमेशवा से मोहब्बत हैला ही ना रहे तो झूठो में उलझावत रहो। आ है रमेशवा से शादी के वादा करके तू अपना दिल में केहू और के बसावत रहो। तू अपना दिल में केहू और के बसावत रहो। हमारी जान आज हरदी से लटाइल बड़ी हमारी जान।